जी भाई साहब, क्या नाम है जी आपका? अनमोल कुमार। अच्छा जी, क्या परेशानी थी आपने? मुझे सुक्का दस्ता था जी, कम से कम 2-3 साल से। अच्छा जी। गले में प्रॉब्लम थी बहुत ज्यादा। कई डॉक्टरों के पास गया, दवाई दे दी, दवाई खाई, आराम होया 19-20, कोई लाभ नहीं होया। जी, तो आप यहाँ कब आए थे जी? मुझे आज चौथा दिन है जी। अच्छा जी, आराम लगा आपको? जी बहुत ज्यादा है, मुझे पहली रेकी से फिट हो गया था बिल्कुल मैं। अच्छा जी। बहुत ज्यादा आराम लगा। दूसरी रेकी जबरदस्ती करवाई जी मैंने, अपनी मतलब अपनी लेकिन मर्जी से ही आपने चलो। दिक्कत नहीं कुछ थी, एक रेगी करा के आप ठीक हो गए जी थे? जी, अच्छा दोबारा जी। मुझे करवाई ली, वो भी इसलिए चलो संतुष्टि के लिए अपनी, जी, लेकिन मैं एक से ही ठीक हो गया तो था। अब बिल्कुल ठीक हो आप? जी। और मेरे साथ में मेरी बहन भी आई हुई है। अच्छा जी। इसे बहुत प्रॉब्लम थी। जी। सहारनपुर जो 55 रुपये फीस के ले रहे डॉक्टर, जी। वहाँ पे भी इसने कम से कम 2-3 महीने दवाई खाई, कोई लाभ नहीं होया बिल्कुल भी। और यहाँ पहले ही दिन आने से, एक अच्छा। रेगी कराने से, इसके शरीर में से सब बीमारी निकल के ऐसे गई जिक्कर हवा साफ जा निकल गए। अच्छा, यहाँ के बारे में आपने किसने बताया जी? जी मुझे यहाँ के बारे में 1 साल से पता, एक डिलीवर के साथ आया था मैं, उसने मुझे बताया था अच्छा अच्छा। यहाँ के बारे में। तो आपकी अब जो आप में खांसी थी 10 का, तो वो बिल्कुल ठीक है? बिल्कुल ठीक है जी। एक बच्चे को लेकर आए थे जी हम। अच्छा जी, वो बच्चा भी ठीक है? बच्चा वो मेरा ही था जी। अच्छा जी। उसे बच्चे ने मशीन में राजेश शर्मा के यहाँ भी से जबैड़ी नहीं खोली थी, यहाँ पैंट का जबैड़ी खोल दी थी बच्चे ने, एक रेकी कराने से ही। तो आपने विश्वास है पूरा यहाँ का? पक्का विश्वास है जी, 100%। ठीक है जी, ठीक है।